रिया एक दिन सड़क से एक कुत्ते को घर ले आती है। हैरान करने वाली बात यह थी कि वह कुत्ता बोल सकता था। कुत्ते ने बताया कि उसका नाम टॉफी है और वह कभी एक वैज्ञानिक का पालतू था। एक अनोखे प्रयोग के कारण उसने इंसानों की भाषा सीख ली थी। लेकिन टॉफी ने यह भी बताया कि कुछ बुरे वैज्ञानिक उसे पकड़ना चाहते हैं क्योंकि उसके दिमाग में एक खास ताकत है। रिया और उसका दोस्त अयन टॉफी को छिपाने की कोशिश करते हैं। आखिरकार वह एक ईमानदार वैज्ञानिक की मदद से टॉफी को एक सुरक्षित जगह भेज देते हैं। इस तरह एक रहस्यमय कुत्ते की यह कहानी रिया की जिंदगी का एक यादगार हिस्सा बन जाती है।